अंतरिक्ष की आवाज सुनकर हो जाएगी आपकी पेंट गीली और पीली। दोस्तों, नासा ने अंतरिक्ष की साउंड को रिकॉर्ड किया है। यह साउंड दरअसल एक ब्लैक होल से आ रहा था। जब इसके वाइब्रेशंस को ऑडियो में कन्वर्ट किया गया तो जो आवाज सुनाई दी उसकी आवाज किसी हॉरर मूवी के साउंड से कम नहीं थी। ऐसा लग रहा था जैसे कोई गंडवा जायंट लवणासुर क्रिएचर स्पेस में बैठकर जोर जोर से पाद रहा हो। आइए सुनते हैं ये गैंड फटा देने वाला आवाज। फैक्ट पसंद आया तो सब्सक्राइब बटन पर एक मुट्ठी मार दो।